तो अपने जंगले और दरवाजे के ऊपर हमें पर्दे लगा देने चाहिए, ताकि धूल धुआं मिट्टी कमरे में ज्यादा प्रवेश ना करे। लेकिन अगर हमने एक गलती की, हमने बहुत बड़ी गलती की, हम अपना दरवाजा बंद कर लिया। दरवाजे बंद करने से हमें नुकसान ये हुआ कि घर का वायरस घर में ही घूमता रहा, चारों तरफ घूमता रहा और हमारे को बार बार अटैक करता रहा। और हर तीसरा चौथा व्यक्ति सर्दी जुकाम से पीड़ित हो गया। तो हमें दरवाजा